दोस्तों, मैं हूं महेंद्र चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ओम एंटरप्राइजेज। तो दोस्तों, आज है हमारे पोल्ट्री फार्म का 25वां दिन और 25वें दिन पे हमने दिन में इनको दिया है सादा पानी और शाम में जो है इनको लगा दिया रेस्पिरोन का आज दूसरा दिन है। आज की मोर्टेलिटी कोई नहीं थी। अभी हमने ये पर्दे जो हैं लगाए हैं, शाम हो चुकी है। अब हम लाइट हमारी बंद ही है, लगभग 1 घंटे में अंधेरा हो जाएगा मेरे हिसाब से तो। और दोस्तों, बच्चों का फिनिशर स्टार्ट हो गया है, कल शाम से फिनिशर स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। और पानी भी बच्चे अच्छा पी रहे हैं, बॉडी वेट भी बच्चों का ठीक हो गया है मेरे हिसाब से तो। 5-6 दिन में बच्चा जो है निकल जाएगा। 5-6 दिन तो नहीं लगेंगे, लेकिन हाँ मेरे हिसाब से तो होना तो चाहिए। अब की बार मुझे लग रहा है कि बच्चा 2 दिन लेट हो सकता है ठंड की वजह से, क्योंकि ठंड की वजह से कुछ दाना कम खाते हैं बच्चे। और आगे देखते हैं कितने दिन में तैयार होता है। अभी तक तो ये ठीक चल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए तो था बस इतना ही। और अंत में कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी ना लग रही हो तो आप डिसलाइक कर सकते हो और कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि क्या बात आपको मेरी अच्छी नहीं लगी। तो हो सकता है मैं अगली वीडियो में उसका इम्प्लीमेंट करूँ। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।